Hello students, in the previous lecture we discussed about the different arithmetic operations such as addition, subtraction, increment, decrement, and we also discussed about the instructions related with these arithmetic instructions, and we discussed about the addition operation with the help of an example. In this lecture we are going to see about the next example related to the addition instruction. So we have another example. Let us consider this example in which we have to add the number 35h directly to the sum in the previous example when the carry flag is set. We have to add the number 35h directly to the sum in the previous example when the carry flag is set. So what is the sum in the previous example? First of all, we have to see this. The sum in the previous example is 4a. So the sum in the previous example is 4a, and in this example we have to add this 4a and 35. 4a and 35. So we have to add the number 35h directly to the sum in the previous example, which is 4a, and also we have to consider that the carry flag is set initially. Carry flag is set initially. Okay. ये conditions हैं, हमें इन दोनों 35 और 4A इन दो numbers को add करना है और ये मानना है कि carry flag initially set है. And we have to check what will be the effect of this addition operation on the carry flag, whether it will be set or reset. So let us see. यहाँ पे हमने accumulator में अच्छा सबसे पहले what will be the instruction करना क्या है 35h को given that add the number 35h directly. It means that directly यहाँ पे एक word use हुआ, इसका मतलब 35 instruction में हमें directly mention करना है. For that purpose we use the instruction ADI 35h. It means that we have to add the 35h directly with the contents of accumulator, and the contents of accumulator will be 4a. Okay, तो यहाँ पर accumulator register में 4a को mention किया गया है, और यहाँ instruction कौन सा use होगा, ADI 35h, because we have to add the number 35h directly to the sum that will be in the accumulator. Okay, because in the previous example the result was 4a, and we know that in the addition operation the result is stored in the accumulator. That's why the contents of accumulator will be 4ah. So 4a jo hai wo hexadecimal number system mein hai. Now in binary how it will be represented? So in the binary number system 4 can be represented as 0 1 0 0, and a can be represented as 1 0 1 0, and the other operand which is directly mentioned, that is 35 is also in the hexadecimal number system. In binary 35 can be represented as 0 0 1 1 and 0 1 0 1. So in this way we have represented the hexadecimal number system into the binary number. And also we have to assume that the carry flag is set initially. Now if we add these two numbers 4a and 35h, then what will be the result? So agar hum 4a aur 35 ki binary equivalent ko add karte hain, to 0 plus 1 will be 1 in binary, 1 plus 0 will be 1, 0 plus 1 will be 1, 1 plus 0 will be 1, 0 plus 1 will be 1, 0 plus 1 again 1,
1 प्लस 0 विल बी 1 एंड 0 प्लस 0 विल बी 0. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कोई भी कैरी जनरेट नहीं हुआ है, नो कैरी जनरेटेड. द रिजल्ट ऑफ द सम इज 7f. दिस इज 0 1 1 1 दैट इज 7 एंड 1 1 1 1 इज f. सो द रिजल्ट इज 7f एंड यहाँ पर कोई भी कैरी जनरेट नहीं हुआ है. तो इसका मतलब अब जो कैरी फ्लैग का स्टेटस क्या होगा, इट विल बी जीरो. इफ इफ हियर द कैरी विल बी जनरेटेड देन द कैरी फ्लैग विल बी सेट एंड इन दिस केस नो कैरी जनरेटेड सो द कैरी फ्लैग विल बी रीसेट. तो जो फाइनल इसका रिजल्ट आएगा, तो रिजल्ट विल बी 7FH which will be stored in the accumulator and the status of carry flag will be zero or the carry flag will be reset. तो इस एग्जाम्पल में हमने ये देखा कि जो कैरी फ्लैग पहले सेट था वो इस एडिशन ऑपरेशन के बाद रीसेट हो गया है. ओके, so the result 7F will be stored in the accumulator and the status of the carry flag is that the carry flag will be reset or the carry flag is zero. Now let us consider another example. इस example में क्या करना है, write a program to perform the following functions and verify the output. इस example में हमें जो नीचे functions दिए हैं उनको perform करने के लिए instruction लिखना है और आउटपुट को भी वेरीफाई करना है. तो फर्स्ट स्टेप इज लोड द नंबर 8BH इन रजिस्टर डी. रजिस्टर डी में पहले तो 8BH को लोड करना है. रजिस्टर डी में क्या करना है, 8BH को लोड करना है. देन लोड द नंबर 6FH इन द रजिस्टर सी. रजिस्टर सी में कौन से नंबर को लोड करना है, 6F जो कि हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम यहां गिवन है H. नाउ इंक्रीमेंट द कंटेंट्स ऑफ सी, इंक्रीमेंट द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर सी बाय 1. रजिस्टर सी के कंटेंट को 1 से इंक्रीमेंट करना है. उसके बाद क्या करना है फोर्थ स्टेप में, एड द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर्स C एंड D. उसके बाद रजिस्टर्स C और D के कंटेंट्स को ऐड करना है और ऐड करने के बाद एंड डिस्प्ले द सम एट द आउटपुट पोर्ट 1. उसके बाद जो भी रिजल्ट आएगा, ये जो सम आएगा यहाँ पर, उसको क्या करना है, उसको डिस्प्ले कराना है कौन आउटपुट पोर्ट 1 पे. जो भी रिजल्ट आएगा उसको आउटपुट पोर्ट 1 पे डिस्प्ले कराना है. तो स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि ये कौन, पहले तो हम ये समझने की कैसे इंस्ट्रक्शंस लिखेंगे. हमने ये समझा अभी कि क्या क्या स्टेप्स, कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं. तो पहला स्टेप ये है कि लोड द नंबर 8BH इन रजिस्टर डी. वी हैव टू लोड दिस नंबर इन रजिस्टर डी. देन व्हाट इंस्ट्रक्शन कैन बी यूज्ड, व्हिच इंस्ट्रक्शन, since we have to load the number, load some 8 bit number in register D, तो यहाँ पर कौन सा operation हो रहा है, data transfer operation हो रहा है. ठीक है, और वो जो data है जिसको D register में transfer करना है, that data is directly mentioned in the instruction. So we can use the instruction having the immediate addressing mode related to the data transfer, that will be MVI D, MVI D, 8B. So this instruction will be used in the in order to execute the first operation. What will happen after execution of MVI D, 8BH? This 8BH data will be loaded or copied or moved into the register D. The second step is load the number 6FH in register C. Then we can use the same instruction because the 6F is the other operand which is directly mentioned in the instruction.
So we can use the instruction MVI C comma the given number which is 6FH. 6F. So the second instruction will be MVI C comma 6FH. Now we have to increment the contents of register C by 1. तो हमने इंक्रीमेंट ऑपरेशन से रिलेटेड भी इंस्ट्रक्शंस कल के लेक्चर में पढ़ा था. तो कल के लेक्चर में अगर आप रिकॉल करो कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस पढ़े थे इंक्रीमेंट से रिलेटेड. तो इंक्रीमेंट से रिलेटेड हमने जो इंस्ट्रक्शन पढ़ा था INR R, दिस ऑपरेशन इंक्रीमेंट्स द कंटेंट्स ऑफ अ रजिस्टर एंड वी हैव टू डू द सेम टास्क. वी हैव टू परफॉर्म द सेम टास्क. दैट इज वी हैव टू increment the contents of register C by 1, then we can use the instruction INR C. In place of R, it will be C. So INR C. Because we have to increment the contents of register C by 1. Then the fourth operation is add the contents of register C and D. पहले तो fourth में भी दो parts हैं. देखिए यहाँ पर add the contents of register C and D. This is the first part of fourth operation and display the sum at the output port. This is the another second part of the fourth step. तो पहले तो हमें register C और D के contents को add करना है. तो we know that in addition instruction or in addition operation, one of the operand is present in the accumulator. Then it is necessary that one of the operand should be present in the accumulator and second can be in either it can be any register or it can be directly given or it can be in some memory location. First of all, we have to move the contents of one register either D or C into the accumulator. तो हमें पहले तो इनमें से किसी D या C में से किसी एक register का content हमें accumulator में move करना पड़ेगा, क्योंकि ये दो data bytes हैं, उनमें से एक जो है register D में present है अभी और दूसरी register C में present है. इन दोनों को ऐड करना है. तो इन दोनों को ऐड करने के लिए इनमें से किसी एक कंटेंट्स को हमें एक्यूमुलेटर में मूव करना पड़ेगा. तो वी कैन यूज द इंस्ट्रक्शन मूव ए कॉमा सी. सपोज वी हैव मूव्ड द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर सी इनटू एक्यूमुलेटर. सो वी कैन यूज द इंस्ट्रक्शन मूव ए कॉमा सी. नाउ वी हैव टू ऐड द टू ऑपरेंड्स एंड टिल नाउ दिस मूव ए कॉमा सी. इस इंस्ट्रक्शन से क्या होगा, जो भी सी रजिस्टर का कंटेंट था वो एक्यूमुलेटर में कॉपी हो जाएगा. तो इस इंस्ट्रक्शन के बाद एग्जीक्यूट होने के बाद जो एक जो ऑपरेंड है वो एक्यूमुलेटर में प्रेजेंट है और दूसरा ऑपरेंड कहाँ है, रजिस्टर डी में प्रेजेंट है. इन दोनों को हमें ऐड करना है. तो वी कैन यूज द इंस्ट्रक्शन एड डी. तो एड डी इंस्ट्रक्शन जब एग्जीक्यूट होगा तो क्या होगा, इट विल एड द contents of register D to the contents of accumulator. In this way, the first part of fourth task is completed. That is, add the contents of register C and D. Now the second task is display the sum at the output port 1. Now we have to display the sum. Whatever the sum will be, we have to display that sum at the output port 1. So we know that in order to display or in order to send the information from processor to output port, we have an instruction called out 8-bit port address, which is again the data transfer instruction. We have studied two instructions related to input and output port, that is in 8-bit port address and out 8-bit port address. And in this task we have to display the sum at the output port. So which instruction will be used here? Out 8-bit port address instruction will be used. So yahan par ye do instructions related to input or output port hain. और यहाँ पे हमें क्या करना है, जो भी सम है उसको आउटपुट पोर्ट 1 पर डिस्प्ले कराना है. तो जो आउट 8-bit पोर्ट एड्रेस होता है उसे क्या फंक्शन परफॉर्म होता है, एक्यूमुलेटर में जो भी कंटेंट है वो आउटपुट पोर्ट पर ट्रांसफर हो जाता है. तो यहाँ पर एक्यूमुलेटर में ही तो सम होगा. एड डी करने के बाद जो भी सम आएगा
वो एक्यूमुलेटर में स्टोर होगा, तो एक्यूमुलेटर में जो भी सम होगा उसे हमें आउटपुट पोर्ट 1 पर ट्रांसफर करना है. ओके, सो वी कैन यूज द लास्ट इंस्ट्रक्शन विच इज आउट आउट एंड वी यूज द 8 बिट पोर्ट एड्रेस, और यहाँ पर पोर्ट एड्रेस के फॉर्म में दिया है पोर्ट 1, तो वी कैन यूज द इंस्ट्रक्शन आउट पोर्ट 1. इन दिस वे द प्रोग्राम विल बी रिटन. ओके, सो यहाँ पर फिगर में भी मेंशन है, वी कैन अंडरस्टैंड दिस प्रोग्राम इन डिटेल विद हेल्प ऑफ दिस फिगर. यहाँ पर हम फिगर में देख सकते हैं कि फर्स्ट कॉलम में मेमोरी एड्रेस मेंशन है, सेकेंड में मशीन कोड ऑफ द इंस्ट्रक्शन एंड थर्ड इज द इंस्ट्रक्शन. हम जानते हैं इंस्ट्रक्शन में दो पार्ट्स होते हैं, ऑप कोड एंड ऑपरेंड, और यहाँ पर जो लास्ट कॉलम है उसमें कमेंट्स एंड रजिस्टर कंटेंट्स है. ओके, तो पहला इंस्ट्रक्शन हमने क्या यूज किया था, देखिए पहला इंस्ट्रक्शन हमने यूज किया था MVI D8BH. तो यहाँ पर जो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन है MVI D8BH, इंस्ट्रक्शन का ये कहाँ पर स्टोर करेंगे मेमोरी में, इसका एड्रेस है. और अच्छा, ये जो इंस्ट्रक्शन है MVI D8BH, इसका लेंथ क्या है, दिस इज 2 बाइट इंस्ट्रक्शन, सो दिस विल टेक 2 बाइट्स इन द मेमोरी. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दिस इज द फर्स्ट, ये पहला लोकेशन है और ये दूसरा लोकेशन, इन दो लोकेशंस पर ये इंस्ट्रक्शन स्टोर होगा मेमोरी में, मेमोरी का एड्रेस जो दिया हुआ है. ठीक है, तो और ये इस 2 बाइट है, द फर्स्ट बाइट इज ऑपकोड विच इज 16 एंड सेकेंड बाइट इज ऑपरेंड. यहाँ पे देख सकते हैं ऑपरेंड 8B है, तो यहाँ मेंशन है 8B. ओके, द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज, अच्छा यहाँ पर जब फर्स्ट इंस्ट्रक्शन में क्या होगा, 8B विल बी लोडेड इनटू द रजिस्टर डी, दिस ऑपरेशन विल बी परफॉर्म्ड बाय द इंस्ट्रक्शन MVI D8BH. व्हाट विल हैपन, 8BH विल बी लोडेड इन द रजिस्टर डी. तो वी नो दैट कि ड्यू टू द डेटा ट्रांसफर ऑपरेशन फ्लैग रजिस्टर इज नॉट अफेक्टेड. तो फ्लैग रजिस्टर में यहाँ पर जो साइन 0 और कैरी फ्लैग को कंसिडर किया गया है, तो पहले ऑपरेशन के एग्जीक्यूशन के बाद कोई भी फ्लैग अफेक्टेड नहीं होगा, बिकॉज द फर्स्ट इंस्ट्रक्शन इज डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन. सो आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ दिस फर्स्ट इंस्ट्रक्शन MVI D8BH, नो फ्लैग विल बी अफेक्टेड, which is mentioned here by this symbol X, or X symbols यहाँ पर mention किया गया है. ये represent कर रहा है कि sign 0 और carry flag affected नहीं हो रहा है, since this is a data transfer instruction. Second instruction is, यहाँ पर हमने second instruction जो लिखा था MVI C,6FH, this is also 2 byte instruction MVI C,6FH. तो इससे क्या होगा, व्हाट विल हैपन आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन, द 6H डेटा बाइट विल बी लोडेड इनटू रजिस्टर सी. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि रजिस्टर सी में 6F है, लोड हो गया है. अच्छा, जो पहला इंस्ट्रक्शन था उसमें 8BD रजिस्टर में लोड हो गया है, ये फर्स्ट इंस्ट्रक्शन में, और सेकेंड इंस्ट्रक्शन में जो 6F है वो सी रजिस्टर में यहाँ पर लोड हो गया है, और दोनों ही इंस्ट्रक्शन है वो 2 बाइट के हैं. Second instruction is also of 2 byte length. First byte, that is 0, is the opcode of MVIC, and the 6F is the operand. And this is also data transfer instruction, so no flag will be affected. Now, third jo step tha, increment the contents of register C by 1. So, humne instruction INRC ka use kiya tha. Yahan pe bhi dekh sakte hain, the instruction is INRC. And this is 1 byte instruction. We have discussed in the previous lecture that INRC is the 1 byte instruction, and machine code is given here. This is stored at the location, memory location. And what will happen after execution of INRC? The contents of register C will be incremented by 1. And that result will be stored in the register C. तो यहाँ पर C का content क्या है? C का content पहले जो था वो 6F था, ठीक है? 6F.
अब जब इसमें 6F में जो कि हेक्साडेसिमल में है, इसमें अगर 1 को ऐड किया जाएगा क्योंकि ये रजिस्टर सी का कंटेंट है 6F, और इसको 1 से इंक्रीमेंट करेगा INRC ऑफ इंस्ट्रक्शन। तो जब यहाँ पर 1 से इंक्रीमेंट किया जाएगा इसको, तो F प्लस 1 वो एक्चुअली 6F इज द हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम। तो अगर इसमें 1 को ऐड किया जाएगा तो F प्लस 1 विल बी 0 1, मतलब 1 0 होता है इसमें से, यहाँ पर 0 लिखेंगे और 1 हो जाएगी कैरी। तो 6 प्लस 1 विल बी 7। तो इंक्रीमेंट के बाद ये जो 70H आएगा वो किसका कंटेंट होगा? रजिस्टर सी का कंटेंट होगा। तो एड 0 1 टू सी, दैट इज 6F+01, एंड द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर सी विल बी नाउ 70H आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ द इंस्ट्रक्शन INRC। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो रजिस्टर सी है उसका कंटेंट कितना है, 70 है। एंड एज वी नो दैट इंक्रीमेंट ऑपरेशन या इंक्रीमेंट इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूशन के बाद जो फ्लैग रजिस्टर है वो मॉडिफाई होता है एक्सेप्ट द कैरी फ्लैग। कैरी फ्लैग को छोड़ के जो बाकी के फ्लैग्स हैं वो सारे मॉडिफाई होते हैं अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट। तो रिजल्ट आया 70H। इसमें जो फ्लैग्स हैं साइन फ्लैग और जीरो फ्लैग, इसको हम चेक करें इनका स्टेटस क्या होगा। तो 70 को अगर हम बाइनरी में लिखें तो 70H कैन बी रिटन इन बाइनरी एज 0 1 1 1 एंड 0 0 0 0। ठीक है, तो कैरी फ्लैग पे तो कोई असर नहीं होगा, कैरी फ्लैग विल नॉट बी मॉडिफाइड बिकॉज द कैरी फ्लैग इज नॉट मॉडिफाइड आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ द इंस्ट्रक्शन INR। लेकिन जो अदर फ्लैग्स हैं वो तो अफेक्टेड होंगे, तो साइन फ्लैग पे क्या अफेक्ट होगा? तो साइन फ्लैग, वी नो दैट साइन फ्लैग इज सेट व्हेन द D7 बिट इज 1, बट इन दिस केस द D7 बिट इज 0, सो द साइन फ्लैग विल बी रीसेट। तो यहाँ पर जो साइन फ्लैग के यहाँ पे सामने 0 लिखा हुआ है, साइन फ्लैग इज रीसेट। एंड व्हाट अबाउट 0 फ्लैग? तो एज वी नो दैट 0 फ्लैग इज सेट व्हेन द रिजल्ट इज 0, बट द रिजल्ट इज नॉट 0, सो द 0 फ्लैग ऑल्सो विल बी रीसेट। तो यहाँ पे हमने देखा कि INRC इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूशन के बाद व्हाट विल बी द कंटेंट ऑफ रजिस्टर सी एंड हाउ द फ्लैग्स विल बी अफेक्टेड। वी हैव कंसीडर्ड साइन एंड 0 फ्लैग हियर। नाउ द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज INRC तक कंप्लीट हो गया। फोर्थ टास्क था, उसको कंप्लीट करने के लिए दो इंस्ट्रक्शन यूज हुए हैं। पहला है मूव A,C। एक्चुअली यहाँ पर तीन इंस्ट्रक्शन यूज हुए हैं फोर्थ फोर्थ टास्क को कंप्लीट करने के लिए। तो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन इज मूव A,C। तो मूव A,C कितने बाइट का इंस्ट्रक्शन है? दिस इज 1 बाइट इंस्ट्रक्शन। 79 इसका ऑप कोड है या मशीन कोड है। एंड मूव A,C, इस इंस्ट्रक्शन से क्या होगा, द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर सी विल बी कॉपीड और लोडेड इन टू द एक्यूमुलेटर। तो एक्यूमुलेटर यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर इस इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूशन के बाद जो भी सी का कंटेंट है वो एक्यूमुलेटर में कॉपी हो जाएगा। ठीक, और दिस इज अगेन द डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन मूव A,C, सो नो फ्लैग विल बी मॉडिफाइड। द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज एड डी, एड करना था इनको। तो द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज एड डी। तो एड डी में क्या होगा, द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर डी विल बी एडेड टू द कंटेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटर। तो रजिस्टर डी का कंटेंट क्या है और एक्यूमुलेटर का कंटेंट क्या है? तो एक्यूमुलेटर का कंटेंट क्या है, एक्यूमुलेटर का कंटेंट है 70। तो यहाँ पे लिख देते हैं 70, और रजिस्टर डी का कंटेंट क्या है, रजिस्टर डी का कंटेंट क्या है? द कंटेंट ऑफ रजिस्टर डी इज 8B। यहाँ पे 8B है जो रजिस्टर डी का कंटेंट है। ठीक है, अब इन दोनों को ऐड करना है। ये कब ऐड होगा, व्हेन द इंस्ट्रक्शन ऐड डी विल बी एग्जीक्यूटेड देन द कंटेंट्स ऑफ रजिस्टर डी विल बी एडेड टू द कंटेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटर। तो इसको ऐड करते हैं, क्या होगा ऐड करने के बाद, रिजल्ट क्या आएगा? 0 और B को, दोनों नंबर जो है वो हेक्साडेसिमल में है,
तो 0 और b को जब ऐड करेंगे तो 0 प्लस b विल बी b इन हेक्साडेसिमल, एंड व्हाट 7 प्लस 8 जब ऐड करेंगे तो 7 और 8 डेसिमल में 15 होता है, बट इन हेक्साडेसिमल इट विल बी रिटन एज f. तो जो रिजल्ट आएगा वो आएगा एफ बी एच. अगर एफ बी एच को बाइनरी में लिखा जाए तो एफ को लिख सकते हैं 1 1 1 1, ओके. और बी को कैसे लिख सकते हैं? बी को लिख सकते हैं बाइनरी में 1 0 1 1. तो बाइनरी में ऐसे लिख सकते हैं. अब साइन और जीरो और कैरी फ्लैग का क्या स्टेटस ये चेक करते हैं, क्योंकि ये एक अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन है. सो द फ्लैग्स विल बी मॉडिफाइड अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट, एंड दिस रिजल्ट एफ बी विल बी स्टोर्ड इन द एक्यूमुलेटर. और बाकी फ्लैग्स का क्या स्टेटस होगा, तो अगर साइन फ्लैग की बात करें तो यहाँ पे जो D7 बीटा इट इज 1, सो द साइन फ्लैग विल बी सेट. यहाँ पर साइन फ्लैग सेट है लिखा हुआ है, देखिए. एंड व्हाट विल बी द स्टेटस ऑफ जीरो फ्लैग, तो सिंस द रिजल्ट इज नॉट जीरो सो द जीरो फ्लैग विल बी रीसेट. यहाँ पर जो जीरो फ्लैग है वो रीसेट है. और कैरी कोई जनरेट हुआ है क्या? 7 प्लस 8 हमने ऐड किया तो वो एफ आया. अगर एफ से कोई बड़ा नंबर रहता तब कैरी जनरेट होता. इस केस में कोई भी कैरी जनरेट नहीं हुआ, इसका मतलब जो कैरी फ्लैग का स्टेटस होगा वो जीरो होगा. कैरी फ्लैग विल बी रीसेट. ओके, नाउ द लास्ट इंस्ट्रक्शन इज आउट पोर्ट 1. तो जो अगला इंस्ट्रक्शन है आउट पोर्ट 1, ठीक है. पोर्ट 1 पे क्या होगा? पोर्ट 1 का जो भी एड्रेस होगा वो आउट पोर्ट 1 जो है वो 2 बाइट का एड्रेस इंस्ट्रक्शन है. तो पहले बाइट में जो D3 है वो आउट इंस्ट्रक्शन का ऑफ कोड हो गया, और जो सेकेंड बाइट है पोर्ट लिखा हुआ है यहाँ पर, वो उस पोर्ट का जो भी एड्रेस होगा वो यहाँ पे मेंशन होगा, ठीक है. तो आउट पोर्ट 1 दिस इज 2 बाइट इंस्ट्रक्शन. व्हाट विल हैपन आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन आउट पोर्ट 1? द कंटेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटर विल बी ट्रांसफर्ड और कॉपीड और मूव टू द पोर्ट 1. तो यहाँ पर अब पोर्ट 1 पे क्या कंटेंट डिस्प्ले होगा? अगर वहां पर डिस्प्ले है तो क्या कंटेंट डिस्प्ले होगा? एक्यूमुलेटर में जो भी कंटेंट था दैट इज एफ बी, एफ बी नाउ विल बी डिस्प्लेड एट द पोर्ट 1, ठीक है. और द लास्ट इंस्ट्रक्शन इज एच एल टी विच इज हॉल्ट. तो इस तरह से ये जो हमारा टास्क था यहाँ पर प्रोग्राम का एंड हो गया, ठीक. जब हमने हॉल्ट इंस्ट्रक्शन लिखा, जब ये एग्जीक्यूट होगा तो प्रोग्राम का एंड हो जाएगा. तो इस तरह से जो हमारा जो हमें प्रोग्राम लिखना था डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए विद द हेल्प ऑफ एडिशन एंड इंक्रीमेंट इंस्ट्रक्शंस एंड सम डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस, तो हमारा टास्क कंप्लीट हुआ. हमने इसमें क्या क्या सीखा कि कैसे किसी रजिस्टर में नंबर्स को लोड करते हैं, फिर कैसे एक रजिस्टर से दूसरे रजिस्टर में नंबर्स को कॉपी करते हैं या मूव करते हैं, और कैसे उन्हें ऐड करते हैं, एंड हाउ टू ट्रांसफर फ्रॉम द एक्यूमुलेटर टू द आउटपुट पोर्ट. तो यहाँ पे हमने इस प्रोग्राम को समझा विद द हेल्प ऑफ दिस फिगर, ठीक है. जो मैंने आपको अभी यहाँ पर बताया है वही यहाँ पर लिखा हुआ है. द फोर्थ इंस्ट्रक्शन एड डी एड्स डी टू ए एंड स्टोर्स द सम इन एक्यूमुलेटर एंड सेट्स द साइन फ्लैग एज शोन बिलो. यहाँ पे मैंने बताया कि D7 जो है वो 1 है, इसलिए साइन फ्लैग सेट हो जाएगा. रिजल्ट इज नॉट 0, इस वजह से जो 0 फ्लैग है वो रीसेट होगा. एंड नो कैरी जनरेटेड सो द कैरी फ्लैग विल ऑल्सो बी रीसेट. एंड द सम विच इज सम क्या आया था हमारा? एफ बी आया था. तो सम एफ बी एच इज डिस्प्लेड बाई द आउट इंस्ट्रक्शन. और प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा? प्रोग्राम विल डिस्प्ले एफ बी एच एट द आउटपुट पोर्ट. सो दिस इज द आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम. नाउ अभी तक हमने एडिशन ऑपरेशन को डिस्कस किया. पहले हमने अर्थमेटिक ऑपरेशंस को समझा कि अर्थमेटिक ऑपरेशंस, लास्ट लेक्चर में हमने क्या क्या समझा था कि अर्थमेटिक ऑपरेशंस कौन कौन से होते हैं? एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट. उसके बाद हमने उससे रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस के बारे में पढ़ा. फिर हमने समझा कि एडिशन से रिलेटेड कौन कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म किया जा सकता है, इसको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स की हेल्प से समझा.
Now we will understand about the operation subtraction. ठीक है, तो subtraction के बाद हम लोग कर रहे हैं. तो the 8085 performs subtraction by using two's complement method. 8085 जो भी subtraction का operation perform करता है वो two's complement method से perform करता है. And subtraction can be performed either by subtracting the contents of a source register or an 8-bit number from the contents of the accumulator. In both the cases, accumulator is considered as minuend. Minuend means जिस नंबर में से हमें subtract करना है, ठीक है? The number from which the subtraction is to be done, that is called as minuend. तो accumulator को minuend की तरह consider करते हैं दोनों ही cases में. चाहे पहला जो case दिया है कि subtraction can be performed either by subtracting the contents of a source register or an 8-bit number from the contents of accumulator. तो accumulator को दोनों ही cases में minuend consider किया जाता है. मतलब accumulator में जो भी contents है उसी में से जो दूसरा operand है वो minus होगा. दो तरीकों से ये काम हो सकता है कि या तो source register के contents को accumulator के contents से subtract किया जाए, जिसके लिए हमने operation पढ़ा था. कौन सा operation था जिसमें हम source register के content को accumulator के content से subtract कर सकते हैं? That the instruction is SUBR, sub R. It subtracts the contents of a register from the contents of accumulator. And the second way is 8-bit number can also be subtracted from the contents of accumulator. For that purpose, we can use the instruction SUI 8-bit. It subtracts the 8-bit data from the contents of accumulator. Okay? So, this is the second point. The subtraction can be performed either by subtracting the contents of a source register or an 8-bit number from the contents of accumulator. Subtraction ko dono hi tariqo se perform kiya sakta hai. Ya to जो पहले तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि एक्यूमुलेटर इज मिनुएंड. मिनुएंड मतलब जिसमें से हमें सबट्रैक्ट करना है दोनों ही केसेस में. तो पहला केस ये हो गया कि एक्यूमुलेटर के कंटेंट्स में से किसी रजिस्टर की कंटेंट को हम सबट्रैक्ट कर सकते हैं. या दूसरा केस ये हो गया कि डायरेक्टली हम 8-bit नंबर को भी सबट्रैक्ट कर सकते हैं एक्यूमुलेटर के कंटेंट्स. और इन दोनों पर्पज के लिए जो दो इंस्ट्रक्शंस यूज कर सकते हैं, जो फर्स्ट पर्पज है सब R जो है यूज कर सकते हैं इंस्ट्रक्शन. अगर एक्यूमुलेटर के कंटेंट्स में से रजिस्टर के कंटेंट को सबट्रैक्ट करना है तो सब R इंस्ट्रक्शन कैन बी यूज्ड. एंड इफ द 8-bit नंबर इज टू बी सबट्रैक्टेड फ्रॉम द कंटेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटर देन SUI 8-bit डेटा इंस्ट्रक्शन कैन बी यूज्ड. ओके, एंड इन बोथ द केसेस एक्यूमुलेटर इज मिनुएंड. और accumulator है, minuend है, मतलब the number from which to be subtract, number जिससे subtract करना है. The third point is the 8085 performs following steps internally to execute subtraction. तो subtraction को execute करने के लिए 8085 क्या करेगा? It will use the two's complement method. This is the first point. तो two's complement method कैसे perform होता है? तो सबसे पहले तो जो भी सबट्रहेंट है, मतलब जिसको भी सबट्रहेंट मतलब जिस भी डेटा को सबट्रैक करना है, तो जो भी सबट्रहेंट है उसको उसका पहले हम वंस कॉम्प्लीमेंट अचीव करता है जो प्रोसेसर है. उसके बाद वंस कॉम्प्लीमेंट को टूज कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट करने के लिए उसमें वन ऐड किया जाता है. ठीक, तो फर्स्ट स्टेप इज कन्वर्ट्स प्रोसेसर कन्वर्ट्स सबट्रहेंट इनटू वंस कॉम्प्लीमेंट. देन इट adds 1 to 1's complement to obtain 2's complement of the subtrahend. Okay, तो इस तरह से 2's complement मिल गया जो भी हमारा subtrahend है उस number का. उसके बाद जब 2's complement जो भी obtain हुआ उसको minuend से subtract किया जाता है. ये subtract करने के लिए उसको add किया जाता है actually. तो क्योंकि जो 2's कॉम्प्लीमेंट होगा वो सबट्रहेंड जो भी नंबर है उसका नेगेटिव नंबर है. ठीक है, तो दैट कैन डायरेक्टली बी एडेड विद द कंटेंट्स ऑफ एक्यूमुलेटर.
The third step is add 2's complement to the minuend. And the fourth step is the processor complements the carry flag. तो अगर दो नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करना है, सपोज कि एक्यूमुलेटर का कंटेंट जो है वो 22 है, 22 इन हेक्साडेसिमल, और किसी रजिस्टर को हम एग्जांपल के लिए मान लें सी रजिस्टर का कंटेंट है 11s, तो अगर एक्यूमुलेटर में से सी रजिस्टर के कंटेंट को सब्ट्रैक्ट करना है तो पहला स्टेप क्या होगा? सबसे पहले 1-1 का 1's कॉम्प्लीमेंट प्रोसेसर फाइंड करेगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखिए 22 क्या मिनुएंड है और 1-1 क्या है, सब्ट्रैक्ट है, तो 1-1 का पहले तो प्रोसेसर 1's कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करेगा, फिर उसका 2's कॉम्प्लीमेंट ऑप्टेन करेगा, कैसे, 1 ऐड करके, 1-1 का जो भी 1's कॉम्प्लीमेंट होगा उसमें 1 ऐड करके उसका 2's कॉम्प्लीमेंट मिल जाएगा। उसके बाद उसका जो भी 2's कॉम्प्लीमेंट आया उसको एक्यूमुलेटर के कंटेंट से ऐड कर दिया जाएगा, तो इस तरह से सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट मिल जाएगा। और उसके बाद जो भी कैरी फ्लैग का स्टेटस होगा आइदर 1 or 0, दैट विल बी आल्सो बी कॉम्प्लीमेंटेड, दैट इज द लास्ट स्टेप, इट कॉम्प्लीमेंट्स द कैरी फ्लैग। तो इस तरह से 8085 सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन को परफॉर्म करता है विद द हेल्प ऑफ 2's कॉम्प्लीमेंट मेथड। तो सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन को एक एग्जांपल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। द एग्जांपल, इन दिस एग्जांपल रजिस्टर बी है 65H, रजिस्टर बी है 65H एंड द एक्यूमुलेटर हैज 97H, एक्यूमुलेटर हैज 97H. Subtract the contents of register B from the contents of the accumulator. करना क्या है कि 97 में से 65 को subtract करना है। तो ये तो हम manually कर सकते हैं, लेकिन processor इसको किस method से करेगा? Processor will perform the subtraction operation with the help of 2's complement method. तो 2's complement के लिए सबसे पहले processor क्या करेगा? जो subtrahend है उसका 1's complement find करेगा। Subtrahend क्या है? 65, which is the content of register B. सबसे पहले तो हमने इसको लिख लिया binary के form में. 65H, which is in the hexadecimal number system, can be written in the binary number system as 01100101. Then, अब इसका 1's complement find out करना है. तो कैसे 1's complement find out करते हैं? Simply substitute 1 for 0 and 0 for 1. 1 की जगह 0 करते हैं और 0 की जगह 1, तो 1's complement of 65H will be 0, this 0 will be substituted as 1, this 1 will be substituted as 0, इस तरह से जो 1's complement मिलेगा 65 का, that will be 1001 1010. अभी तक 1's complement obtain हो पाया 65 का। Now in the next step what will happen, processor will find the 2's complement of 65s with the help of adding 1 to the result. So the second step is add 01 to obtain 2's complement of 65h. So जो भी 1's complement आया था उसमें 1 को add करके 2's complement obtain होगा। तो यहाँ पर जो 65 का 1's complement find हुआ था इसमें 1 को अगर add करें तो यहाँ पर 1 को ऐड करने से क्या होगा? यहाँ पर अगर 1 को ऐड करते हैं तो 0 और 1, दिस इज द एक्चुअली दिस इज 1's कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, यहाँ पे हमें 1's कॉम्प्लीमेंट मिला है किसका, 65 का, और यहाँ पर हमें 1 को ऐड करना है, ठीक। तो 1 को अगर हम ऐड करते हैं तो 1 कैन बी रिप्रेजेंटेड इन बाइनरी एज, एक्चुअली दिस इज 01, तो 1 कैन बी रिप्रेजेंटेड इन बाइनरी एज 00000001। तो इसे अब जब हम ऐड करेंगे
तो 0 एंड 1 विल बी 1, 1 0 विल बी 1, 0 0 विल बी 0, 1 0 विल बी 1, 1 0 विल बी 1 एंड 0 0 विल बी 0, 0 0 0 एंड 1 0 1. तो अभी तक हमें 65H का 2's complement obtain हुआ. अब क्या करना है? Subtract करना है. Finally करना क्या है? 97 में से 65 को subtract करना है. तो processor क्या करता है? 65 का 2's complement find out करता है और जो भी 2's complement आता है उसको 97 में add कर देता है. तो the next step will be add 97H to 2's complement of 65H. तो 2's कॉम्प्लीमेंट जो है वो ये है 65H का जो 2's कॉम्प्लीमेंट है. दिस इज द 2's कॉम्प्लीमेंट ऑफ 65H. इसमें क्या करना है? 97 को ऐड करना है. तो दिस इज द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ 97, दैट इज 1001 एंड 0111. दिस इज द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ 97. नाउ वी विल ऐड बोथ द टू. तो 1 और 1 क्या हो जाएगा? 0, एक कैरी आ जाएगा. एंड 1 एंड 1 विल बी अगेन 0 और एक कैरी होगा जिसको हमने यहां लिख दिया. और 0 और 1 क्या होगा? 1. ठीक. नाउ 1 एंड 1 विल बी अगेन 0 एंड 1 विल बी द कैरी एंड 1 0 विल बी 1 एंड 1 1 विल बी 0 एंड 1 कैरी. और यहाँ पर 1 1 क्या होगा? 0 होगा और एक कैरी होगा आएगा और फिर 0 और 1 क्या हो जाएगा? 1. नाउ दिस 0 एंड 0 विल बी 0 एंड 0 एंड 1 विल बी 1. एडिशन ऑपरेशन कर रहे हैं एंड 0 0 क्या होगा? यहाँ पर 0 होगा और 1 1 क्या होगा? 0 एंड 1 कैरी विल बी जनरेट. और लास्ट स्टेप में क्या करते हैं? दैट वाज द स्टेप 4. स्टेप 4 इज ऑफ द स्टेप 4 ऑफ द सबट्रैक्शन ऑपरेशन इज कॉम्प्लीमेंट द कैरी फ्लैग. तो जो भी रिजल्ट आया उसका, जो भी कैरी फ्लैग का स्टेटस है उसको कॉम्प्लीमेंट करना है. तो 1 आया था कैरी फ्लैग का स्टेटस, उसको कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो 0 हो जाएगा. सो द स्टेटस ऑफ कैरी फ्लैग विल बी 0. ओके, तो व्हाट विल बी द रिजल्ट? रिजल्ट रिजल्ट क्या रहेगा जो कि एक्यूमुलेटर में स्टोर होगा? This is 0011 and 0010. It can be written in hexadecimal number system as 32H. So, the result 32H hai, and this result will be stored in the accumulator. And what will be the status of carry flag? Status of carry flag will be 0 since it is being complemented at the last. So, the carry flag is reset. What is the status of 0 flag? Since the result is not 0, so the 0 flag will also be reset. And what is the status of sign flag? So, sign flag ke liye hum D7 bit ko dekhte hain. Yahan par 0 hai. Is wajah se jo sign flag hua, that will be reset. If the answer is negative, it will be shown in 2's complement of the actual magnitude with the carry or borrow flag set. In this way, the processor performs the subtraction operation with the help of 2's complement method. So in this lecture we discussed about the operation subtraction. To is tarah se jo arithmetic instructions jo hamara topic tha, to humne arithmetic instructions ke bare mein padha aur different arithmetic instructions jaise ki addition or subtraction, isko humne different examples ke help se samjha. एक और एग्जांपल है. इस एग्जांपल को हम लोग लास्ट के भी लेक्चर्स में कुछ एग्जांपल्स को देखा है. और जो नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा, इसमें भी सब्ट्रैक्शन का एग्जांपल है. इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे. ओके, तो इन नेक्स्ट लेक्चर में हमें क्या क्या पढ़ना है? सब्ट्रैक्शन का जो अगला एग्जाम्पल है उसके बारे में पढ़ना है. और ये सारे एग्जाम्पल्स जब कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे थर्ड फंक्शनल कैटेगरीज ऑफ इंस्ट्रक्शन सेट, दैट इज लॉजिकल ऑपरेशंस. लॉजिकल ऑपरेशंस के बारे में हम पढ़ेंगे कि 8085 कौन कौन से लॉजिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकता है
और उससे रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस के बारे में पढ़ेंगे. ओके, थैंक यू.